السلام علیکم ناظرین شام چہ 7 بجے تو کشر خبر نامہ ہیت چھس بہ ساحل امین تہندس خدمت مز حاضر تو خبرن ہند تفصیل زاننے برو اخ نظر چن خاص خاص خبرن پہ جموں کشمیر مز نار واردات دوران رہائشی ڈانچہ خاکستر سپدن سلسلہ بدستور جاری نائد یار رونور علاقہ مز تازہ واردات پانچ ٹین شہر خاکستر دفعہ ترے ہتھ ستتھ ہمیشہ واپس جموں کشمیر مز ختم واپس یونک نہ کان سوالی پود سپدن ایل جی منوج سنہا جموں کشمیر پولیس طرف منشیات فروشن خلاف کاروائی جاری کلگامس مز تازہ کاروائی اکس رہائشی اکس منشیات فروش سند رہائشی مکان کرنا آمت سیز وزیر صحت سند ضلع پلوام کن کلیان علاقن ہند دورے ضلع ہسپتال پلوامس مز ایم آر آئی سہولت دستیاب تھوین سٹھا ضروری سکینہ یتو ناظرین پیش خبرن ہند تفصیل جموں کشمیر مز یت نار واردات مز پتمو کینچو ریتو پیٹ اضافہ وچھنے یوان یت دوران آز تام کیا رہائشی ڈانچہ خاکستر سپدن علاوہ کیا انسانی زو تائ سپت تت آز نائد یار رونور علاقہ مز تمہ سات پانچ کھوت زیادہ ٹین شیڈ خاکستر سپد مت یل ات اچانک اکہ ٹین شیڈ مز نار ظاہر سپد ون علاقہ مز شام پت اکہ ٹین شیڈ مز نار ظاہر سپدمت یم کس زدس مز مزید پانچ ٹین شیڈ ہین آئی یدوئی مقامی لوکو تو فائر سروس عمل طرف نارس پہ قوبو پراؤن آو تاہم چھ ٹین شیڈن مز موجود ساز سامان تہ نار بج سپدمت یپر متاثر عیالو طرف انتظامیہس مانگ کرنا آمت زم گھس امداد کرنے یون یت زن تم وندرچن دوران مشکل ویترن پین ڈیمیج اچان ام سند خطر ہم گیس مچ گوت ٹاس تو یہ اس مجھے ڈائلز کر درو نا کھین چون زن ہند جاداد تھی سہ تود شبدر شام یم دہ بہ مکان ساری دد اند ہت بس اپیل کران مہن مالنہ رودمت شبدر شام بلال احمدس سہ بمار سہ ڈائلز وول تمہ دشوئی کڈنی ڈیمیج تمہ کور بازر تمہ کور بازر بہ لگو بلائے تمہ کھین تہ رودمت اچھا ادھر کنگنز اچھے سارے مجھے ہیر بابس اس میں اکس کاروبارس روپیس جاداد اونمت اوتر حج مزہ رسول خدا سا اگر کہین مجھے بچن بچہ ژور اس وچھن اس کہین بس مجھے ژھنمت پھرن بیچ میں خبر کمی دج دس یہ چاپن دچ میں خبر کمل لو کرن مجھے مجھے گورنمنٹ سے اکی اپیل اس کرن بھرپور مدد اس چھ خدا اس طرف مگا مبی اس از یہ دکھے گھر بنے تک گئس اس کہ اس بسان غریبی مس اس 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 بس وقت تک پنن بچ اس چھ غریب گاڑ خدا صبن ان پن ٹھٹ پہ کن تھی مگر تیتہ غریب اس نیس نا لائق دنیا لائق کیس تیتہ امیر خدا دین نجات مگر خدا سہ رسولس پہ مجھے پن جاداد وہ لچھن دن پنہ ماجہ تہ کرزو تھی مولم دنیا کلکن نش تو سنڈارن کور کچھ مز اچھا در کھن بیس در کھن تمس اچھا بچو نا وی پیالہ تریش چنہ خطر کس گھر بہ مے یوت ظلم گو مے سارے یتنس جموں کشمیر ہند ایل جی منوج سنہن آج غازی پور اتر پردیش مز ذرائع بلاکن سوالن ہند جواب دیوان ونمت دفعہ ترے ہتھ ستتھ مکمل پا جموں کشمیر مز ختم سپدمت تو یہ دفعہ دوبارہ لاگو کرنک کان سوالی پید سپدن یل زن تمو وون پتمین دہن ورین دوران جموں کشمیر مز تعمیر ترقی ہند زال وہراونہ آمت یم سیت عام لوکن تہ راحت ووت دیکھیے جموں کشمیر میں چنی ہوئی سرکار آ گئی ہے اور مجھے لگتا ہے کہ لوک سبھا اور ودھان سبھا کے چناؤ ہوئے دیش میں نہیں پوری دنیا میں ایک سندیش گیا کہ شانتیپورن ڈھنگ سے لوگ متدان کر سکتے ہیں اور انڈین اسٹیٹ کی جو اتھارٹی ہے مجھے لگتا ہے کہ وہ اس کا اثر لوگوں نے دیکھا جموں کشمیر کے عوام کے پرتی بھی
मैं आभार व्यक्त करना चाहता हूं। 36 वर्षों में इतना मतदान कभी लोकसभा विधानसभा चुनाव में नहीं हुए थे। चुनी हुई सरकार आई है, मैं उम्मीद करता हूं कि जनता की आकांक्षाओं के अनुरूप चुनी हुई सरकार काम करेगी। मुझे लगता है कि राजनीतिक मामलों पर मुझे प्रतिक्रिया व्यक्त करने की आवश्यकता नहीं है। जो कानून देश की संसद ने बना दिया, भारत की सर्वोच्च न्यायालय ने जिस पर वैधानिक मोहर लगा दी, मैं समझता हूँ कि जो भी संविधान को, भारत के कानून को समझता है, वो इस बात को जानता है कि वो ऐसी लकीर है जो कभी बदल नहीं। वजीर आला उमर अब्दुल्ला सिंह सदारत में आज स्टेट महकम की जायज मीटिंग साजिश करना आमुत यात में वजीर आला सिंह सलाहकार चीफ सेक्रेटरी तो महकम के दोमो जिम्मेदार शिरकत कर अत मौक पे ये महकम किस कामकार हवाले वजीर आला मुकम्मल जान दिन आई तत उमर अब्दुल्ला मीटिंग में मौजूद जिम्मेदार फ्लैटन हिंदिस अलाटमेंटस तो नई प्रोजेक्ट मुकम्मल करनस पे जोर दिवान वोनम तम गम हवाल संजीद सपदन युद्ध महकम कामकार मजीद बेहतर बनानस मे आसानी सपदे ये जन उमर अब्दुल्ला अत मौक पे अफसर वोन गैर जरूरी खर्चन पे गबू प्रावन युन युद्ध जन महकम पे मजीद बोज बढ़े। जम्मू कश्मीर में ये पुलिस तरफ मंशियात मुखालिफ मुहिम मजीद सख्त करने आमज तो आज तमाम कैया मंशियात फरोश गिरफ्तार करनस अलाव कैयान हिंस प्रॉपर्टी सीज तरना आई तत जनूबी हिंदिस कुलगामस मज पुलिस तरफ ताज कार्रवाई अमल मज अन्ना आमज या दौरान अख रिहायशी मकान सीज करना आओ वन कुलगाम पुलिस तरफ आज रिपूरा खोडवनी कुलगामस मज ताज कार्रवाई अमल मज अन्ना आमज या दौरान मंशियात फरोश मोहम्मद अशरफ भट्ट सुंद जमंजल रिहायशी मकान सीज करना आओ ये जन मामलस हवाले मजीद तहकीकात जारी। नाजरीन कोशिर खबरनाम जारी ये नमो तजारती वक्फ नाजरीन खबरनामस मे तुद बार खैर मकदम तो पेश मजीद खबर हूं तफसील सूबाई कमिश्नर कश्मीर आज श्रीनगर में अकस तकरीब पत जराय इबलाक के नुमाइंदन सत कान वोनमुत वंद कालस पेश नजर इंतजामिया तरफ तमाम इंतजाम मुकम्मल करना आमुत युद्ध जन लूकन वंद कालस दौरान कुन किस्मिक मुश्किल वेतरिन पेन विंटर प्रिपेयरनेस में देखिए एक पहले स्पेल आया था रेन और उसका और शायद हम लोगों की सबकी दुआएं हैं कि और हमें थोड़ी सी बारिश और पानी और हमें मिल जाए, बर्फ जो है और हो, इससे ना केवल पीने के पानी का ठीक रहेगा, फिर आगे चिल्ले कलान आएगा और इससे हमारा जो प्रोडक्शन है बिजली का वो भी बढ़ेगा। तो एक तो भाई बिजली के माध्यम से अभी देखा होगा आपने, अभी सिचुएशन हमारे कंट्रोल में है, एज पर शेड्यूल हम कर रहे हैं और इसको सभी लोग मॉनिटर करते हैं, हाईएस्ट सेक्रेटेरिएट लेवल पे भी मॉनिटरिंग होती है और आज हम जब डिस्कशन कर रहे थे वी आर ऑलवेज ऑन टोज और होना भी चाहिए क्योंकि सर्दी के लिए हम सबको होना चाहिए। यही है खाने पीने से रिलेटेड सब चीजें हमारे पास मौजूद है, कोई बिल्कुल घबराने की उसकी जरूरत नहीं है। तो बाकी तो हमारी नियत अच्छी है, अच्छा एकदम रोड वोड साफ होगा। रोड कनेक्टिविटी मैं आपको बता रहा हूँ कि इतना हमारे पास है, जब हमने एक रिव्यू मतलब प्रेजेंटेशन ऑनरेबल सीएम साहब के सामने दिया था कि गॉड फॉरबिड अगर ऊपर वाला ना चाहे और 7 दिन अगर हमें कुछ भी नहीं मिलता है, हालांकि ऐसी स्थिति अब आएगी नहीं, तब भी हमारे पास कोई समस्या नहीं होने वाली है, हमारे पास सफिशियंट है। तो आपके माध्यम से फिर यही है कि मान लो कभी याद है एक बार जब स्ट्राइक हुई थी तो लोग जो है अपने उसमें ले, मैं कह रहा था मेरे पास है यार डीजल पेट्रोल, फिर भी लोगों की मानसिकता चलो ठीक है, तो ऐसी कोई घबराने की कोई बात नहीं है, वी आर वेल प्लेस्ड बेटर प्लेस्ड थैंक यू वेरी मच अच्छे से। और बच्चों के लिए यार वो जो स्कूटी स्कूटी वाला जो है इसके लिए फिर से एक बार रिक्वेस्ट है आप सबके माध्यम से, हम उस पर एक्शन भी ले रहे हैं, आज भी हमने प्रोग्राम एक रखा हुआ है, कल भी रखा हुआ है। देखिए बच्चे हमारी धरोहर है ओके, उनको नहीं बेचारों को समझ में आता है कि किस तरीके उनको लाना है, यार इधर लाओ ये चीजें दिखाओ, स्कूटी पेरेंट्स से रिक्वेस्ट रहेगी कि ऐसा ना करें क्योंकि उनकी सेफ्टी सिक्योरिटी। वजीर सेहत सकीना यूतुवन आज वूंतपोरस में तमीर सपदन वाले एम्स हस्पताल दौर कर्मुत या दौरान तिमन हमरा महकमे सेहत दोयम जिम्मेदार ते मौजूद है। दौरस दौरान ये तिमो जारी काम हुन जायजे हेत तच तिमो वोनमुत जे हस्पताल कन अहम शोबन पे काम जारी तो इन वालस वरियस मज ये काम मुकम्मल कर यह हस्पताल लूकन हिंद नाव वक्फ कर यम सत कन लूकन मकूल तबी सहूलियत आयतन थानस मज आसानी सपदे। ये आज तो था हमारा दौरा पुलवामा का, लेकिन अभी ये जो एम्स हमारा यहाँ बन रहा अवंतीपुरा में,
इस वाले कंस्ट्रक्शन साइट में आज हमने विजिट किया है और जो यहाँ कंस्ट्रक्शन हो रहा है उसका जायज़ा लिया है। और जो ये CPW कंपनी है जो इस सीमेंस को बना रहे हैं, हमने उनको रिक्वेस्ट की है कि रिकॉर्ड टाइम में इसको कंप्लीट करें, क्योंकि पहले ही थोड़ा सा डिले हो गया बिकॉज ऑफ सम रीजंस। तो अब वो कुछ मसले थे वो हल हो गए हैं, लेकिन आगे जो है ये विद इन जो टाइम दिया गया है उस टाइम में इसको कंप्लीट होना चाहिए, ताकि जो इस एम्स के ज़रिए हमें यहाँ पे लोगों को जो फैसिलिटीज़ मिलनी है, ताकि वो लोग वो फैसिलिटी हासिल कर सके। मेन मकसद यही था। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ये रीज़न नहीं है कि जम्मू हुआ यहाँ नहीं हुआ। रीज़न ये है कि यहाँ कुछ थे इनके इश्यूज़, जो कंसर्न इश्यूज़ थे उन इश्यूज़ की वजह से कुछ देर के लिए इसमें डिले हो गया है, लेकिन अब इनका कंस्ट्रक्शन चल रहा है। और ये कोई छोटा प्रोजेक्ट नहीं है, ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। 17 इसमें स्ट्रक्चर्स जो हैं वो बन रहे हैं, अंडर कंस्ट्रक्शन है। इसमें मेन जो है वो हॉस्पिटल बिल्डिंग है, जब वो तैयार हो जाएगी, वो उसका कंप्लीशन होगा, तो ये ऑलरेडी बाकी जो है ये उसके साथ साथ ही कंप्लीट होके, ताकि यहाँ 100 स्टूडेंट जो हैं उनको MBBS की तालीम जो है हर साल वो हासिल किया करेंगे इस एम्स के ज़रिए। तो ये कोई छोटा प्रोजेक्ट नहीं, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। और इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर जो है नेक्स्ट नवंबर 2005 में जो है इसका कंप्लीशन टाइम दिया हुआ है इन्होंने, और इंशाल्लाह कंप्लीट होगा 2025 में, और जिस मकसद के लिए बनाया गया वो मकसद पूरा होगा। शुक्रिया। वजीर सहत सकीना यतवंच आज डिस्ट्रिक्ट हस्पताल पुलवोम तो कम्युनिटी हेल्थ सेंटर राजपुर दौर कर्मुत या दौरान तिम हमरा मेंबर असेंबली वची मेंबर असेंबली राजपुर तो मेंबर असेंबली पापर तो महकम दोम जिम्मेदार तौजूद दौरस दौरान ये तिमो डिस्ट्रिक्ट हस्पताल पुलवाम के कामकार साम हज तथ तिमो CIC राजपुर में सपदन वाले कामकार जायजे हेतमुत यन तिमो अत मौक पे वो डिस्ट्रिक्ट हस्पताल मं बुनियादी सहूलियत आयतन थानस हवाल सरकार तरफ संजीद कदम तुलने युन श्रीनगर में कायम हस्पताल पे मजीद दबाव बढ़े। बहुत अच्छा ट्रीटमेंट हो रहा है यहाँ, जो पेशेंट आते हैं। अब ये है कि रश ज्यादा है, भीड़ ज्यादा है, पेशेंट ज्यादा आते हैं, लेकिन उसके बावजूद यहाँ जो इलाज है, चाहे वो डायलिसिस की बात हो, चाहे वो खुदा न खास्ता कैंसर पेशेंट की बात हो, चाहे OPD में जो पेशेंट जाते हैं, वो चाहे गायनी पेशेंट हो, ENT पेशेंट हो, ऑर्थो पेशेंट हो, यहाँ ऑलरेडी एडमिटेड पेशेंट्स होते हैं। तो मुझे लगता है बहुत रश है इस हॉस्पिटल पे, और इलाज यहाँ बेहतर हो रहा है, सही तरीके से हो रहा है, लेकिन अब ये क्रिटिकल हॉस्पिटल जो यहाँ पे सामने है 50 बेडेड, वो अंडर कंस्ट्रक्शन है, वो भी तैयार हो जाएगा, उससे भी कुछ दिक्कत इनकी जो है वो कम हो जाएगी। और ये कहते हैं कि ओवरऑल जो जितना रश आता है पेशेंट्स का, उसमें थोड़ा सा स्टाफ की कमी है, मेडिकल एंड पैरामेडिकल आल्सो, तो वो हम देखेंगे, उसमें एग्जामिन करेंगे। और इन्होंने यहाँ पे कहा है कि क्योंकि मैं भी समझती हूँ शुपयान से, दूर दराज इलाके से, जानपोरा से, कभी कभार कुलगाम से भी पेशेंट आते हैं, अनंतनाग से भी पेशेंट आते हैं, MRI का होना यहाँ पे बहुत जरूरी है। और मैंने डायरेक्टर साहब यहाँ पे साथ में थे, मैंने उनको कहा कि अगर इनके पास MRI यहाँ लगाने की कैपेसिटी है, जगह है, तो जरूर इसके लिए हम कोशिश करेंगे, ताकि एक MRI जो है वो यहाँ पे लग सके। और जो पेशेंटों को श्रीनगर जाना पड़ता है MRI के लिए। नाजरीन खबर नामस में तुम दोबारे खैर मकदम तो पेश मजीद खबरन तफसील बुनियारी हाजन बंडपुरस में आज मेंबर असेंबली सोनावारी हिलाल अकबर लोन सदारत में अवमी दरबार संस्कर आमुत या दौरान लूको तरफ कया मसल वतलावना आए ये जन मेंबर मौसूफन लूकन यकीन दिन तरफ वतलावना आमित मसल अंजरावन हवाल रोजन तम कोशिश करान जन आम लूकन राहत वात हिलाल अकबर लोन अत मौक पे वोमुत नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी वाद बंद तो लूकन सत कर आमुत प्रेथ कह वाद पूर कर हवाल इन संजीद कदम तुलने।
जो इलेक्शन हुए, इलेक्शन कंपेनिंग के दौरान जब मैं आया तो इन्होंने कुछ मसले उबारे मेरे सामने रखे, तो मैंने उनको कहा कि जब भी हमारी हुकूमत बनेगी तो जो भी कंसर्न ऑफिसर्स होंगे उनको मैं लाकर यहाँ पर आपके मसाइल सुनूंगा। चलो शुक्रिया अल्लाह का, आज वैसा आए हैं कोऑर्डिनेटर वाटर डिपार्टमेंट हुकमा का जो है हमारे साथ ऑफिसर, तो बाकी अफसरान भी हैं, तो हमने बैठकर लोगों के जो मसाइल हैं तो वो उनको सुने, वो हमने ओएस साहब ने वो नोट डाउन किए, इंशाल्लाह बाकी जो भी हो गए इनमें फर्दर प्रोसेस जो होगी वो हम देख लेंगे, जो भी कंसर्न मिनिस्टर साहब होगा, चीफ मिनिस्टर साहब होगा, जो भी होगा तो उनके साथ वारेंगे इंशाल्लाह, इनको देखेंगे कि इनके जो मसाइल हैं इंशाल्लाह इनको एड्रेस करेंगे। हाँ बिल्कुल, ये प्रोसेस कंटिन्यूस प्रोसेस है। बाकी मैंने वो जो इलाके हैं जैसे यहाँ पे नौगाम में जो है वो पानी की किल्लत है, वहाँ पे काम हो रहा है, तो जो भी कंसर्न ऑफिसर्स होंगे उनको साथ लेकर मैं भी देख लूँगा कि इंशाल्लाह रहमान उस पर काम जल्दी से जल्दी वो मुकम्मल हो और लोगों को राहत मिले, पानी मिले, साफ पानी पीने को मिले, और जो भी मसाइल बाकी दीगर मसाइल होंगे उन पर भी इंशाल्लाह हमारा ध्यान है, ध्यान जाएगा इंशाल्लाह रहमान, कोशिश करेंगे कि उनको भी उबार कर। अनंत नाग आज मेंबर असेंबली डूरू गुलाम अहमद मीर सिंद सदारत में जायज मीटिंग साज कर आमुत यम जिला अफसरों शिरकत रात मौक पे ये हल्क इंतखाब तमीर तरक्की हवाले कथन दल दिन आव तु मेंबर मौसूफन अफसरन वोनम तम ग फरज नुकसान अंजाम दिन युद्ध जन हल्क इंतखाब में रोजन वाल लूकन मजीद मुश्किल वेतरन पे से मुलाकात हुई है और मुझे तो एतबार है, पहले भी जब मैं दो बार था तो इन्हीं लोगों के वजह से हम अपने अपने इलाकों में कुछ बेहतर कर पाए थे जिसको आज तक किसी ने बीट नहीं किया, और 10 साल में कोई भी काम मेरे क्षेत्र में आगे नहीं बढ़ा, ना ही कोई नया काम आया। बात नहीं है कि जो मुबसरीन कह रहे हैं ऐसी कोई नौबत नहीं, ये तो दुनिया जानता है, नेशनल कॉन्फ्रेंस एक रीजनल पार्टी है, एक रीजनल एजेंडा उनकी टॉप प्रायोरिटी है, और कांग्रेस एक नेशनल पार्टी है, तो नेशनल पर्सपेक्टिव में हमारी चीज़ आगे बढ़ती है, तो ये तो दुनिया को जानता है, ना हम नेशनल कॉन्फ्रेंस बनेंगे तो ना नेशनल कॉन्फ्रेंस कांग्रेस बनेगा, मगर एक तालमेल है, एक जो हमारी आइडियालॉजी है वो कहीं ना कहीं आज नहीं दहाइयों से मिलती है, तो उस बुनियाद पर हमने पीछे चुनाव इकट्ठे लड़ा और सरकार में भी इकट्ठे एक दूसरे को मदद कर रहे हैं, और कुछ लफ्ज़ों का बीच बीच में आपको सुनने का मिलेगा, उतना तो फर्क रहेगा, तो उसकी वजह से कोई कहेगा कि कोई दरार हो गई या कोई अपोजिशन में निकल गया या बाहर निकल गया, ऐसी कोई टाउन हॉल टांगमर्ग में आज पशुपालन महकम तरफ जानकारी प्रोग्राम साज कर आमुत यम महकम के जिम्मेदारों अलावा पशुपालन सबस्त लूको शिरकत कर अत मौक पे ये लूकन महकम तरफ मुतारफ कर आम कैन स्कीमन हवाले जान दिन आई तु लूको तरफ खुशी हूं इजहार कर वन आमुत जन प्रोग्राम हिंद साज कर सम सठ मदद मिलन ये जिम्मेदारों तरफ वन आव जन प्रोग्राम साज रोज ब्रो कुन तारी यु जन ज्यादा खुद ज्यादा लूक पशुपालन महकम सबस्त सपदन ये जन अक पे कैया स्टॉल तागन आमित यह तो फार्मर के लिए एक मैसेज है, खुशखबरी है, क्योंकि हमारे यहाँ टंगमर्ग में ऐसी स्कीमों का जो प्रचार किया जा रहा है, फिर फार्मर्स को इससे बहुत कुछ सीखने भी मिलता है और इंशाल्लाह आगे फ्यूचर में इनका ये जो इसका फ़ायदा भी मिल सकता है इंशाल्लाह। शिप मेले में जिस तरीके से यहाँ पर प्रोग्राम चलाया गया है तो उनकी तरफ से अवेयरनेस दी गई, जानकारी दी गई शिप के हवाले से, क्योंकि ये एक ऐसा इलाका है इशफाक साहब जो जंगलों के आसपास आबाद है, तो यहाँ पर इस चीज़ का स्कोप है कि हम भेड़ बकरियाँ रख सकते हैं, माल मवेशी ज़्यादा से ज़्यादा रख सकते हैं और इसको अपना कारोबार बना सकते हैं। आप जानते हैं कि इस बेरोज़गारी के आलम में इस वक्त ज़्यादा से ज़्यादा हमारे नौजवान जो है उनको जोड़ने की कोशिश जो सरकार की जाती है, तो हम इस बात का इनका बहुत शुक्रिया अदा कर। टंगमर्ग आए थे तो यहाँ पर हमने 100 फार्मर्स को इन्वाइट किया है, ये डिस्ट्रिक्ट लेवल
मेगा अवेयरनेस कैंप हैं और इसमें लाइव स्टॉक शो भी हैं। इसका मुद्दा और मकसद ये होता है कि हम फार्मर्स को जो प्रोग्रेसिव ब्रीडर्स होते हैं, जो प्रोग्रेसिव फार्मर्स होते हैं, उनको हम यहाँ पर बुलाकर उनको न सिर्फ अपने डिपार्टमेंट की एक्टिविटीज़ दिखाते हैं, स्कीम्स दिखाते हैं, बल्कि और जितने भी एग्रीकल्चर एंड एलाइड सेक्टर्स हैं, जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं, उनकी स्कीम्स से भी उनको जानकारी देते हैं। और हमारा मकसद ये है, यूटी गवर्नमेंट का मकसद ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग एग्रीकल्चर और एलाइड सेक्टर में आकर स्कीमों का फ़ायदा उठाकर, आपको पता है रोज़गार के मौके बहुत कम हैं, चाहिए लोगों को जितने भी अनएम्प्लॉयड लोग हैं वो आए एग्रीकल्चर और एलाइड सेक्टर में, वो अप्लाई करके अपना रोज़गार कमा सकें। तो नाज़रीन इसी वक्त कोशिश खबरनामा नए बजे सब देते हैं, बे मुलाकात, फिलहाल दी इजाज़त, खुदा है सवाल।